आपने दुनिया के सबसे जहरीले सांपों के बारे में सुना होगा, दुनिया के सबसे जहरीले कीड़े मकोड़ों के बारे में सुना होगा, लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दुनिया के सबसे जहरीले पक्षी के बारे में, जिसके पंखों को छूने से आपकी मौत हो सकती है, जिसके चोंच भी जहरीले होते हैं। तो इस पक्षी का नाम है हुडेड पिटहोई और इसका साइंटिफिक नेम है पिटहोई डाइक्रोस। यह न्यू गिनी में पाया जाता है। इसके टिश्यू में बेट्राकोटॉक्सिन नामक एक पॉइजन होता है, जिसकी वजह से यह पक्षी बहुत जहरीला हो जाता है।